हे व्हाट्स गोइंग ऑन गाइस, मैं हूं आपके दोस्त आसिफ। आखिरकार इंटेक्स ने मार्केट में ऐसे मोबाइल लेके आया है जिसका प्राइस रिजनेबल है और साथ ही साथ फीचर भी काफ़ी बढ़िया है। इंटेक्स ने यह दावा किया है कि ये कंपनी का पहला अनब्रेकेबल स्मार्टफोन है और साथ ही साथ डिस्प्ले का 1 ईयर रिप्लेसमेंट वारंटी भी मिलता है। कितना ब्रेकेबल है वो बाद में देखेंगे। अब बॉक्स की तरफ बढ़ते हैं। पहले मैन्युफैक्चरिंग ईयर देख लेते हैं। यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग ईयर लिखा है जून 2018, जो हाल ही में इसका मतलब हाल ही में मोबाइल को बनाया है। तो MRP है इसमें लिखा है 10,249, लेकिन मार्केट में 2GB 16GB वाला वेरिएंट आपको मिलेगा 5,000 रुपीज़ में और 3GB 32GB मिलेगा 6,000 रुपीज़ में। ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। जैसे कि यहाँ पे 5.2 इंच का डिस्प्ले दिया है, ऑटो कॉल, 3GB 32GB, 13 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल का कैमरा, VoLTE मिलती है। कुछ और भी लिखा हुआ है। फटाफट बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स ओपन करने के बाद पहला एक लेटर मिला है जिसमें लिखा है प्लीज चार्ज बिफोर फर्स्ट यूज, मतलब कि यूज करने से पहले आपको चार्ज करना होगा। भाई ये तो सभी जानते हैं। तो इसके बाद मिलता है मोबाइल की पैक को खोलते हैं। मोबाइल की डिजाइन काफ़ी हद तक iBoomy Mi3 से मिलती जुलती है और हम जानते हैं कि iBoomy ने सैमसंग S8 से कॉपी किया है। इसके बाद चार्जिंग अडाप्टर मिलता है जिसका रेटिंग है 5 वोल्ट 2 एम्पियर। 1 एम्पियर वाला नॉर्मल चार्जर से तो काफ़ी अच्छा है। इसके बाद ईयरफोन मिलते हैं। ईयरफोन की जो क्वालिटी है, यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक मटेरियल यूज हुआ है और साथ ही साथ बैग में जो एक मेटल टेक्सचर डिजाइन भी दिया है। क्वालिटी बाद में चेक करेंगे। और इसके बाद मिलता है USB डाटा सिंकिंग केबल। इसके बाद स्क्रीन प्रोटेक्टर मिलती है, 2800 mAh का बैटरी है और एक सिलिकॉन का TPU केस भी मिलता है। बॉक्स के अंदर क्या क्या मिला है एक बार देख लेते हैं। अब मोबाइल की तरफ बढ़ते हैं। मोबाइल की डिज़ाइन काफ़ी प्रीमियम मोबाइल जैसा है। जैसे कि मैंने बोला, सैमसंग S8 का एक कार्बन कॉपी है। शाइनी लुक दिया है। मोबाइल में बैटरी को डालते हैं, बैक कवर को खोलते हैं तो यहाँ पे माइक्रो SD स्लॉट है और यहाँ पे नैनो सिम स्लॉट है। बैटरी को फ़ोन में डालते हैं, इसके बाद बूट करते हैं। बूटिंग के दौरान मोबाइल के कुछ हाईलाइटिंग स्पेसिफिकेशन के बारे में जान लेते हैं। Starry 10 में 5.2 इंच का HD डिस्प्ले है। MT6737 का प्रोसेसर इसमें मिलती है जो 28 नैनोमीटर का टेक्नोलॉजी यूज हुआ है, जो 1.3 GHz क्वाड कोर बेस है। 3GB का रैम है, 32GB का इंटरनल मेमोरी है। बैक में 13 मेगापिक्सल का कैमरा है जिसका एपर्चर के साइज है 2.0 और फ्रंट में 5 मेगापिक्सल का कैमरा है जिसका एपर्चर साइज है f2.2। 2800 mAh का बैटरी है। OTG VoLTE फिंगरप्रिंट भी दिया है। मोबाइल ऑन हो चुका है। तो जैसे कि इसमें स्टॉक एंड्रॉयड मिलती है, लेकिन फिर भी इसमें काफ़ी सारे ब्लॉटवेयर है। तो चलते सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में जाके देखते हैं कि एंड्रॉयड वर्सन क्या है इसमें। तो यहाँ पे मॉडल नंबर जो है वो लिखा है Aqua Lions X1 Plus, तो यहाँ पे दूसरे नाम से दिया है। यहाँ पे एंड्रॉयड वर्सन है 7.0, नोगट मिलती है। पहले फिंगरप्रिंट को सेट करते हैं। फिंगरप्रिंट की स्पीड, मतलब फिंगरप्रिंट कितना फास्ट है वो देख लेते हैं। धीरे धीरे उंगली को छोड़ते हैं और उंगली को लगाते हैं। तो यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट की स्पीड है वो आप देख सकते हैं काफ़ी स्लो है। तकरीबन उंगली रखने के बाद 1 से 2 सेकंड तो ले ही लेता है। फिर खोलते हैं और अब साउंड टेस्ट करते हैं। यहाँ पे जो साउंड मीटर रखते हैं, नॉर्मल बात जो होते हैं वो हम जानते हैं 65-70 डेसिबल में होता है। यहाँ पे देखिए जो मैं बात कर रहा हूँ वहाँ पे कांटा देखिए 68 डेसिबल पे है, लगभग 68 डेसिबल में है। तो अब रिंगटोन प्ले करते हैं। रिंगटोन प्ले करते हैं और स्पीकर की आवाज़ भी देखते हैं कितना डेसिबल होता है। तो यहाँ पे स्पीकर की आवाज़ आप देख सकते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं जो स्पीकर की आवाज़ है वो जो साउंड मीटर है उसमें एवरेज 74 डेसिबल दिखा रहा है, तो थोड़ा सा लाउड है। अब मोबाइल के ओवरव्यू एक बार कर लेते हैं। राइट साइड में मिलता है वॉल्यूम अप डाउन की और एक पावर की, और पिछले हिस्से पे मिलते हैं यहाँ पे 13 मेगापिक्सल का कैमरा, एक विद फ्लैश, यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर मिलते हैं, यहाँ पे लोगो, और यहाँ पे नीचे हिस्से पे एक स्पीकर मिलता है। फ्रंट में स्पीकर मिलता है, 5 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, यहाँ पे एक फ्लैश मिलता है और यहाँ पे नेविगेशन बटन भी मिलता है। और एकदम नीचे हिस्से पे कुछ नहीं है, फाका है, खाली है। और ऊपर के हिस्से में यहाँ पे 3.5 mm का जैक है, यहाँ पे माइक्रो USB पोर्ट है, और लेफ्ट साइड भी पूरा खाली है। कितना रैम फ्री है अब वो देख लेते हैं। 3 GB में से काफ़ी रैम फ्री है, लगभग 2.2 GB रैम फ्री है। मल्टीटास्किंग में आशा करता हूँ कि कोई दिक्कत नहीं होंगे। स्टोरेज भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे 32 GB में से 25.22 GB मिल रहा है, तो यहाँ पर भी नॉर्मल मोबाइल से एक्स्ट्रा 1-2 GB ज़्यादा स्टोरेज मिलता है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और नए मेहमान हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।